फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यूपीएस फ़ैन डिमर को जल्दी क्यों ख़राब कर देता है और क्या वजह है जिसकी वजह से यूपीएस बहुत जल्द फ़ैन डिमर को बार बार ख़राब कर देता है। क्योंकि अक्सर हमारी दुकान पर कस्टमर आते हैं जो एक ही कंप्लेन करते हैं कि हम आपसे डिमर लेकर गए थे, ये 2 दिन बाद ही ख़राब हो गया। तो मैंने सोचा कि आज की इस वीडियो में आप सबको बताया जाए कि इस चीज़ की मेन वजह क्या होती है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जैसा कि आप देख रहे हैं, फ़ैन डिमर ये चाइना फिटिंग कंपनी का होता है, जबकि इसकी अगर बात की जाए तो इसको पियानो फिटिंग भी बोला जाता है और आम जुबान में इसको पाकिस्तानी फिटिंग भी बोला जाता है। पाकिस्तान में सिर्फ ये 2 किस्म के ही फ़ैन डिमर इस्तेमाल होते हैं। तो अगर बात की जाए फ़ैन डिमर की कीमत की, तो ये वाला फ़ैन डिमर जो पियानो कंपनी का है पाकिस्तानी फिटिंग का, ये तकरीबन आपको 130 रुपये का मिल जाएगा। जबकि चाइना फिटिंग की बात की जाए तो इसका कम से कम आपको 150 का और ज़्यादा से ज़्यादा आपको तकरीबन 250 तक हर कंपनी के हिसाब से किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप से मिल जाएंगे। तो अब बात की जाए कि यूपीएस पर फ़ैन डिमर ख़राब होने की मेन वजह डिमर होते हैं या ये कैपेसिटर होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये कैपेसिटर 3 किस्म के पड़े हैं अंबर कंपनी के, जो कि अंबर कंपनी का कैपेसिटर इस टाइम पाकिस्तान में सबसे अच्छा कैपेसिटर है। अगर इनकी पावर की बात की जाए तो ये 2.5 यूएफ का कैपेसिटर है, जबकि ये 3.0 यूएफ का कैपेसिटर है। और अगर तीसरे नंबर पर बात की जाए तो ये 3.5 यूएफ का अंबर कंपनी का कैपेसिटर है। तो हम ज़्यादा तौर पर सबसे ज़्यादा 90% इस कैपेसिटर को यूज़ किया जाता है फ़ैन डिमर में, जबकि मेन जो वजह होती है वो ये कैपेसिटर की ही वजह होती है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 3.5 यूएफ का कैपेसिटर है, जो कि जब हम इसको लगाते हैं तो मेन वजह इसकी होती है कि इसकी वजह से यूपीएस पर डिमर ख़राब होते हैं। इसकी वजह मेन क्या होती है? इसकी वजह यही होती है कि जब बिजली पर पंखा चलता है तो उसके वोल्ट कम होते हैं। जैसे ही लाइट जाती है, यूपीएस ऑन होता है, तो उसके वोल्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से इसकी पहले ही बहुत ज़्यादा पावर होती है और रहती कसर ये बाद में यूपीएस के ऊपर निकाल देता है। जबकि इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से ये डिमर जो होता है इसका प्रेशर बर्दाश्त नहीं करता और इसका अंदर से ट्रांजिस्टर जल जाता है। तो अब दूसरे नंबर पर बात की जाए कि इस चीज़ को कौन सी चीज़ है जिसको लगाकर हम इस मसले से ज़्यादा देर के लिए जान छुड़ा सकते हैं, ताकि हमारे पैसे भी ज़ाया ना हो और हमारा वक्त भी ज़ाया ना हो। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप ये 2.5 यूएफ का कैपेसिटर लगाएं। अगर आपका डिमर बार बार ख़राब होता है, अगर इससे हवा कम है तो आप मैक्सिमम 3.0 का कैपेसिटर लगाएं यूपीएस पर, जो पंखा आपका यूपीएस पर चलता है। तो अगर आप ये वाला लगाएंगे तो ये बार बार आपका डिमर ख़राब कर देगा। तो इन दोनों की वजह से डिमर बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो हम यही समझते हैं, या अक्सर कस्टमर आते हैं वो यही समझते हैं कि ये कैपेसिटर की वजह से बार बार ये कैपेसिटर हल्की कंपनी का है या कोई और वजह हो जाती है, लेकिन मेन वजह यूपीएस पर बड़े कैपेसिटर की वजह बनती है। जबकि डिमर इतनी जल्दी ख़राब नहीं होता। बड़े कैपेसिटर की वजह से डिमर के ऊपर ज़्यादा प्रेशर आ जाता है, जिसकी वजह से ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इंशाल्लाह आप ये 2.5 यूएफ का या 3.0 यूएफ का अंबर कंपनी का कैपेसिटर लगाएं। तो इंशाल्लाह आप ये एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें, तो आपका डिमर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये छोटी सी वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और इंशाल्लाह आप इस पर अमल भी करके देख सकते हैं। आपके डिमर अब ख़राब नहीं होंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी है। अगर वीडियो आपको ये अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया फ्रेंड्स।